قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. بسم الله الرحمن الرحيم وبنستعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. حاضرین گرامی، جادو اور جنات کی حقیقت اور ان کے علاج کے تعلق سے بات چل رہی ہے. گزشتہ دروس میں ہم نے یہ معلوم کیے کہ جنات انسان کے اندر کیسے داخل ہوتے ہیں، شیطان انسان کے اندر کیسے داخل ہو جاتے ہیں. تو بنیادی طور پر ہم نے دو باتیں معلوم کی کہ ایک ہوتا ہے داخل ہونا اور ایک ہے داخل کرنا، داخل ہونا اور ایک ہوتا ہے داخل کرنا. تو شیطان کے انسان میں داخل ہونے کے جو اسباب ہیں وہ ہم نے کل چند باتیں معلوم کیے تھے، مزید چند باتیں ہم لوگ معلوم کریں گے آج. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 275 میں فرمایا، الذین یأکلون الربا، وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں، لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، وہ لوگ ایسے کھڑے ہوں گے جیسے شیطان نے کسی کو پکڑ لیا، شیطان کسی پہ حاوی ہو گیا اور حاوی ہونے کے بعد، اس کے اندر داخل ہونے کے بعد اس کو خبتی بنا دیا. خبتی یعنی گویا کہ پاگلوں کی طرح ہو گیا، اب اس کی عقل ٹھکانے پہ نہیں ہے. اس آیت کی تفسیر میں اہل علم نے لکھا ہے کہ شیطان باقاعدہ طور پر انسان کے جسم کے اندر داخل ہو سکتے ہیں. بہت مشہور و معروف حدیث ہے صحیح بخاری کی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تشریف فرما تھے، آپ کی بیوی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی خدمت کے لیے آئی ہوئی تھی، اور بات چیت کرتے ہوئے، خدمت کرتے ہوئے تھوڑی تاخیر ہو گئی تو اندھیرا چھانے لگا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، چلو ہم تھوڑی دیر چھوڑ دیتے ہیں، آگے حجرے تک پہنچا دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی بیوی کے ساتھ چل رہے تھے، دور سے دو صحابہ اکرام، ایک تو تھوڑا سا اندھیرا چھایا ہے اور دور سے دو صحابہ اکرام نبی کو دیکھیں کہ بیوی کے ساتھ ہے، تو انہوں نے راستہ بدل کے چلنے لگے یا واپس جانے لگے، مروت میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاتون ہیں، چلو اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنا نہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ دونوں مجھے دیکھ کر کنی کاٹ کے جا رہے ہیں. آپ نے فرمایا، اللہ رسلکما، رک جاؤ، ٹھہر جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریب گئے، قریب جانے کے بعد کہا، یہ میری بیوی صفیہ ہیں. صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، سبحان اللہ، آپ پر شک ہو ہی نہیں سکتا، آپ کیوں وضاحت دے رہے ہیں کہ یہ میری بیوی صفیہ ہیں؟ تو نبی نے اس موقع پر فرمایا، ان الشیطان، یقیناً شیطان، یجری فی الناس کمجر الدم او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ شیطان انسان کے رگ و ریشے میں جیسے خون دوڑتا ہے شیطان بھی دوڑتا ہے. صاحب بات ہے نا، شیطان خون کے اندر دوڑ سکتا ہے.
और तुम्हारे दिलो दिमाग में गलत फहमी डाल के तुम्हारे ईमान को बर्बाद कर सकता है। इसलिए शक करना जैसे गलत है, शक का मौका देना भी गलत है। बदगुमानी जैसे गलत है, बदगुमानी का मौका देना भी गलत है। नबी ने वजाहत कर दी ताकि तुम्हारा ईमान बर्बाद ना हो जाए। इससे क्या मालूम होता, शैतान इंसान के रगो रेशे में खून की तरह चल सकता है, दौड़ सकता है। मजीद दूसरी रिवायत से पता चलता है कि शैतान किस तरह से इंसान के अंदर दाखिल होता है। बहुत मशहूर हदीस है कि इंसान जब जमाई लेता है, मुंह फाड़ के जमाई लेता है, अगर वो उसको रोकता नहीं है, नबी ने फरमाया फलयक्दिम मस्तता, जितना हो सके रोको जमाई, मुंह खोलना नहीं है, आप उसको बंद कर लो, यानी नाक और मुंह दोनों आप बंद कर लो, दोनों को बंद कर लो। यकदिम का मतलब होता है जैसे मशकेजे में पानी है, तो पानी, अब आसानी से समझाने के लिए, आज तो मशकेजा नहीं है ना, एक प्लास्टिक कवर में कैरी बैग है, उसमें पानी है, तो उसको क्या करना, बंद करना, तो क्या करते, ऊपर टाइट बांधते हैं ना, कभी दुकानों से देते हैं, सांबर देते हैं, फुला देते, तो क्या करते हैं, उसको टाइट बंद करते हैं, उसको बोलते फल यकदिम, उसको अच्छी तरह से बंद करो, कहीं निकलने ना पाए, तो मुंह अच्छी तरह से बंद कर लो। अगर कोई आदमी मुंह बंद नहीं करता, हा करता, शैतान अंदर दाखिल होता है। और अहले इल्म ने लिखा है, मुहद्दिसीन ने लिखा है, ये फिजिकली है, बाकायदा दाखिल होता है अंदर, फिजिकली है ये। दूसरा एक मसला याद रखिए, क्या कोई जिन या शैतान किसी इंसान के साथ, किसी इंसान के साथ मर्द हो या औरत जिनसी ताल्लुकात भी कायम कर सकता है? हो सकता है। कल मैंने आपके सामने जो आयत पढ़ी थी उसमें बाकायदा है सूरह इसरा बनी इसराइल की आयत, आयत नंबर 64 वशारिक हम फिल अमवाल वल औलाद, और मैंने उसकी वजाहत कर दी। तो बाकायदा औलाद में शिरकत का क्या मतलब है, यानी जिनसी ताल्लुकात कायम हो सकते हैं। गर्चे हाँ सेम जिन से जिस तरह से सुकून मिल सकता है, सुकून नहीं मिलेगा लेकिन यह मुमकिन है। कितने जिन किसी पर आशिक हो जाता है या आशिक हो जाती है और उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। अगर शादी हो जाए तो बीवी मियां बीवी आपस में मिलने नहीं देते हैं, परेशान करते हैं, तकलीफ होती है। ऐसे कितने सारे वाकयात केसेस आए हुए हैं। एक हुआ, और दूसरी बात, मैंने अभी सूरह रहमान की आयत नंबर 56 यानी 56 पढ़ी है। अल्लाह ने फरमाया जन्नत के हूरों के ताल्लुक से, जन्नत की हूरें इतनी पाक साफ और शफाफ हैं कि दुनिया की कोई औरत ऐसी नहीं है। कैसे? कहा कि फीहिन्न कासिरातु तर्फ, जन्नत में झुकी झुकी निगाहें वाली, खूबसूरत बड़ी बड़ी आंखें वाली, हूर के माने ही है आंखें वाली और झुकी निगाहें वाली खूबसूरत ये हूरे हैं। अब आजकल कुछ लोगों को पता नहीं, इस्लाम के बारे में कमेंट करना शुरू कर देते हैं कि 72 हूर, 72 हूरे, फला फला निकाल के इस्लाम को बदनाम करने की साजिश कर रहे हैं। याद रखिए ये सब बेकार की बातें, इस्लाम का पहले मुताला करो, उसके बाद उसके ताल्लुक से आप फिल्म बनाओ, कॉमेंट करना, वरना अल्लाह के पास जवाब देना पड़ेगा, याद रखो। बहरहाल तो इन हूरों के ताल्लुक से कहा कितने पाक साफ हैं, लम यतमिथुन्न इंसुन कबलहुम वला जान, आज तक किसी इंसान और किसी जिन ने उनको छुआ तक नहीं, यानी इतने पाक साफ हैं, पाक दामन हैं, टच भी नहीं किया, इतने पाक हैं, ना इंसान ने किया ना जिन ने किया। तो यहां पर देखिए अल्लाह ने इन हूरों को इंसान के लिए बनाया ना, तो इंसान के जिन्स में से होना चाहिए। अब उनके ताल्लुक से कहा कि किसी जिन ने भी उनको छुआ नहीं है, तो टच करना, छूना, ये जिन्सी ताल्लुकात कायम करने के लिए भी इस्तेमाल होता है। इससे अहले इल्म ने इस्तदलाल किया है कि ये मुमकिन है, पॉसिबल है। वो शारिक हुम फिल अमवाल और औलाद में तो वजाहत के साथ है। बहुत सारे, अल्लाह हिफाजत फरमाए, बच्चे आप देखेंगे जो दिमागी एतबार से सही नहीं होते हैं, दिमागी एतबार से कमजोर होते हैं,
उनके शेप देखेंगे एक ही तरह के शेप, माँ बाप के शेप से मिलते नहीं है उनकी शेप, एक ही तरह के उनकी आंखें उनकी होंठ अब देखेंगे एक ही तरह के हैं। अहले इल्म ने लिखा है ये दुआ ना पढ़ने की वजह से, अल्लाह ना करे कभी कभार शैतान इसमें शामिल हो जाता है इस काम में, मियां बीवी के काम में, और शैतान का हिस्सा उसमें आ जाने से ऐसा होता है। फिर जो फिट्स की बीमारी है, फिट्स की बीमारी, रहते रहते बेहोश होकर गिर जाता है, मुंह से कफ आना शुरू हो जाता है ना, जिसको मिर्गी की बीमारी बोलते हैं, उर्दू में मिर्गी बोलते हैं, इसके ताल्लुक से आज तक मेडिकल साइंस के पास कुछ नहीं है किस वजह से यह होता है। मेडिकल साइंस आज तक, शायद कोई डॉक्टर हो तो बताए या मालूम करे मेडिकल साइंस में, कि आज तक इसकी हकीकत उसका कोई इलाज नहीं है और उनके कैसे होता उनको पता भी नहीं है। और ये बातें इससे पहले जो अफलातून और जो है अरस्तोतालीस, जिसको अफलातून आप जानते ना, जिसको प्लाटो कहा जाता है, और अरस्तोतालीस अरस्तु जिसको कहा जाता, बड़े बड़े ये लोग मेडिकल साइंस के माहिर थे, फलसफे थे, उन्होंने लिखा है मेडिकल साइंस में कुछ चीज़ें हमको इलाज के बारे में समझ में तो आता है कि इसका इलाज ये है, इसका इलाज ये है, ये बीमारी इसकी वजह से आती है, बीमारी इसकी वजह से आती है, लेकिन फिट्स क्यों आती है आज तक हमें समझ में नहीं आया, आज तक समझ में नहीं आया। और हदीस उसकी वजाहत करती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शरीयत ने कहा कि ये महज जिन्नात के अंदर दाखिल होने से ही होता है, जिन्नात की वजह से ही है, इंसान के अंदर दाखिल हो जाते हैं शैतान और उसी की वजह से होता है ये, और इसका इलाज कुरान के अलावा कुछ नहीं है, दूसरे से इलाज बहुत मुमकिन है, मुश्किल है, हाँ लोहा पकड़ना कुछ करना वो वक्ती तौर पर जो होता है होता है, लेकिन इसका इलाज है तो शरीयत में ही है। सही बुखारी की हदीस है, एक खातून जिनको ये बीमारी थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई, आकर कहा कि अल्लाह के रसूल इन्नी इमरातुन उसरा, मैं इसी औरत हूं, रहते रहते बेहोश होकर फिर जाके मैं गिर जाती हूं, आप अल्लाह के लिए दुआ कर दीजिए। नबी ने फरमाया इन शिअत दाउतुलक, अगर तू चाहे तो मैं तेरे लिए दुआ कर दूं, तुझे अल्लाह शिफा दे दे, और अगर तू सबर करें फलकिल जन्नत, तेरे लिए जन्नत है। तो खातून ने कहा कि अल्लाह के रसूल इससे बढ़ के तकलीफ बर्दाश्त कर लूंगी, मुझे जन्नत चाहिए, मुझे शिफा नहीं चाहिए, जन्नत चाहिए, इतनी दुआ कर दीजिए कि जब मैं बेहोश होकर गिर जाऊं मेरे सतर ना खुलने पाए। अल्लाह अकबर, बीमारी की हालत में, बेहोशी में काली कलोटी औरत है वो, उसके बावजूद भी अपने सतर खुलना गवारा नहीं है, और आज होश हवस में रहकर वो औरत जो ज्यादा खूबसूरत है, वो लड़की ज्यादा खूबसूरत है, वो ज्यादा चाहती है कि मेरे जिस्म की नुमाइश हो, लोग देखे, देखो मैं कितनी खूबसूरत हूं। और हम लोग हिजाब के लिए लड़ते हैं शादियों में क्या होता है, यहाँ आमतौर से मशहूर है, माफ कीजिएगा, एक की शादी में अनेक का रिश्ता होता है, माफ कीजिएगा, एक की शादी में अनेक का रिश्ता होता है, यहाँ जाके बन ठन के दिखाते, देखो मेरी लड़की ऐसी है, उसकी लड़की ऐसी है, वो ऐसी है, याद रखो अल्लाह के वास्ते से काम मत करो। अब जाके हम कहते हैं कि भाई हमें हिजाब चाहिए, अगर पलटा के पूछे शादी ब्याह में तुम्हारा क्या हल होता तो क्या जवाब दोगे, तुम तो अपने महफिलों में करते नहीं हो और हमारे स्कूल कॉलेज में आकर कहते हो कि हिजाब चाहिए, पहले तुम अमल करो। इसलिए सबसे बड़ा फितना है शरीयत से दूरी, शरीयत पे अमल नहीं करना। बहरहाल तो ये औरत जो फिर से आ जाती थी, उनका यही मामला था, बेहोश होके उसके बाद देखिए, और शैतान के अंदर दाखिल होने के और भी जो असबाब है उनमें से ये भी है, शैतान जो परेशान करता है आके और सताता है, एक होता है कि शैतान को हमारी जात से कोई तकलीफ हो गई, जिन्नात को शैतान को हमारी जात से कोई तकलीफ हो गई, मिसाल के तौर पर आपने कहीं पेशाब कर दिया उनका सुराख में, वो लोग थे सुराख में, ज़ईफ हदीस आती है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया सुराख में पेशाब मत करो, ज़ईफ हदीस है। अब इसी तरह से गैर आबाद घर हैं, वहां पर कुछ नजर आया, सांप नजर आया, कुछ भी आया, नबी ने फरमाया घरों में सांप देखो तो पहले उसको कहो अगर तू दूसरी मखलूक है जगह खाली करके चले जा, अगर गायब हो जाए छोड़ दो, नहीं दिन तीन बार कहने के बावजूद भी हाँ तो मारो। फिर कभी ऐसा होता है कि वो लोग कहीं खाना खा रहे हैं, हमने कुछ गलत जते डाल दी, अब हमें मालूम नहीं है, फिर भी क्या करते, वो इंतकाम लेते हैं, या उनके किसी बच्चे को हमने मार दिया है। उमराबाद ने मेरे एक क्लासमेट और यहाँ के दो बड़े उलामा के एक भाई हैं, बहुत ज़हीन हाफिज़े कुरान, उमराबाद में पढ़ते हुए उन्होंने काम कर दिया कि उमराबाद में
एक सांप के बच्चे को मार दिया, सांप के बच्चे को मार दिया। छोटा बच्चा, हम लोग उस वक्त कितने साल, 12 साल के थे, 12 साल के बच्चे थे उस वक्त। अब वो खेलते खेलते मार दिया, उसको क्या पता, छोटा बच्चा भगा भगा के मार दिया। अब वो जिनका बच्चा था, उसके बाद से उनसे जो इंतकाम लेना शुरू किए, उनको जो परेशान करना शुरू किए, अल्लाह अकबर, चेहरा नोच लेना, खूना खून हो जाना, जोर जोर से पुकारना, सारे इसमें बिल्डिंग में तकलीफ परेशानी सबके लिए। उसके बाद रुकिया करने के बाद पता चला कि उसने आकर कहा कि वो मेरा बच्चा था, इसने मार दिया, इसलिए मैं इंतकाम ले रहा हूं। अगर ये उमराबाद आएगा मैं नहीं छोड़ूंगा, उमराबाद से बाहर रहे मुझे कोई परवाह नहीं, कोई फिक्र नहीं, या मैं इसको दीनी तालीम पढ़ने नहीं दूंगा। इस तरह से किया। वो बेचारे वापस आए, 2 साल के बाद फिर एडमिशन लिए, वही मामला है। फिर वापस आए, आकर SLC 10th करने के बाद, उमराबाद में स्पेशल कोर्स होता है, 10th करने के बाद मेरे ख्याल से फिर 7-8 साल 5-6 साल के बाद गए, फिर वो यही हाल है, फिर भी वही हाल है। परेशान हो, देख के चेहरा ऐसा हो जाता, ऐसा कर देते थे, कोई आके कोई ब्लेड से चीर लिया है सारा चेहरा। तो ऐसे होता है कभी, तो हमें पता नहीं है, एहतियात करना चाहिए। कभी शैतान क्या करता है, उसको तकलीफ हुई, उसको कुछ हुआ, कुछ परेशानी हुई, तो उसकी वजह से वो इंतकामी कार्रवाई करता है। तो इन चीजों से हमें परहेज गुरेज करना चाहिए। हत्तल मकदूर, हमारे बस में नहीं है, अल्लाह ताला माफ करने वाला है। अगर इंतकाम ले रहा थे फिर उसको दूर किया जा सकता, भगाया जा सकता है, लेकिन कभी कभार कोई सख्त होता है, 10-15-20 साल के बाद भागता है, कोई भागने के लिए तैयार नहीं होता है। ये एक चीज है जो हकीकत में और प्रैक्टिकली देखा जाता है। अब आखिरी बात एक रहेगी, इंशाल्लाह आइंदा 10 में जायजा लेंगे कि जिन्नात के तो हुआ दाखिल होने का, दाखिल करवाया जाता है, दाखिल करवाया जाता है, उसके लिए क्या क्या होता है, इंशाल्लाह आगे जायजा लेंगे। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से, अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको जादू जिन्नात के असरात से महफूज रखे। आमीन। सुभानकल्लाहु व बिहमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।